अगर ये हैदराबाद के विनाशकालीन कार्य को नहीं रोका गया तो आप यकीन मानिए कि इतिहास आपको कभी माफ नहीं करेगा। 400 एकड़ में फैला ये जंगल जिसको बुलडोजर चला के बहुत बुरी तरीका से काटा जा रहा है, और यहाँ पे अन्य कई जाति प्रजाति यहाँ पे रहती हैं। और यहाँ पे एक सबसे खास बात ये है, यहाँ पे भारत की राष्ट्रीय पक्षी मोर भी रहती हैं, जिनकी आवाज़ें चीख चीख कर बता रही हैं कि हाँ यहाँ पे हम लोग साथ क्या हो रहा है। कोई भी पशु पक्षी रोती है तो उनको कोई ना कोई तकलीफ होता है, इसीलिए रोती हैं, ऐसे तो नहीं रोती हैं। और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कृपया आप एनिमल लवर होने का फर्ज निभाएं। टेक केयर, बाय।